what can be the top two advantages of using technology in a food business? Yeah, first of all, operational optimization. So, your same staff can manage multiple ordering channels, all of that. Yeah, this looks very easy to say, right? But exactly क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, right? अगर what happened in a large chain that we implemented in, right? When they were actually originally reluctant because they were from an enterprise mindset. तो यार मतलब LS retail बहुत अच्छा है, माइक्रोसॉफ्ट का प्रोडक्ट है, ये वो, राइट? पेट पूजा इम्प्लीमेंट किया, ऑनलाइन ऑर्डर्स वेंट अप 15%, राइट? अब क्यों, व्हाई दे वेंट अप 15%, राइट? सिंपल एक्सप्लेनेशन, सुबह आके आउटलेट कोई ऑन नहीं करता था जोमेटो स्विगी पे टाइम पे, और इनके पास कोई लॉग्स होते नहीं थे बिकॉज सिस्टम इंटीग्रेटेड नहीं था। अब हर रोज सुबह उसने देखा कि हफ्ते में 3 दिन 11 बजे खुल रहा था इंस्टेड ऑफ 10 o'clock। उसने नेक्स्ट वीक से कॉल करना चालू किया कि भाई 10 बजे खुल जाना चाहिए आउटलेट, 10 बजे खुलता था तो ज्यादा ऑर्डर आते थे, राइट? सिंपल। सेकंड पॉइंट, ऑर्डर एक्सेप्ट होते हैं। अब ऑर्डर एक्सेप्टेंस क्यों जरूरी है, राइट? अगर जोमेटो पे 2 ऑर्डर एक्सेप्ट नहीं होते ना तो आउटलेट ऑफ हो जाती है जोमेटो पे, राइट? सो यू से कि हाँ यार मतलब मैं 2-3 ऐप जगल करके भी ऑर्डर एक्सेप्ट कर लूंगा, मिस हो गया ना तो वो सिर्फ 2 ऑर्डर का लॉस नहीं है, वो एक्चुअली नेक्स्ट 1 घंटे का लॉस है बिकॉज तब तक आउटलेट वापस ऑन नहीं करता है जोमेटो या स्विगी, राइट? सो दीज आर वेरी, आई मीन दीज आर वेरी सिचुएशनल थिंग्स, बट व्हेन दे हैपन द लॉस इज मच लार्जर। वो पूरे साल का 10,000 रुपया में एक आफ्टरनून में निकाल सकते हैं इजिली, राइट? सो ये चीजें जब होती है तब होती है और बहुत अफेक्ट करती है, राइट? सो दिस लार्ज चेन एक्चुअली, द सीईओ वाज, जब पूरी नई टीम आई थी इनके पास, 85-90 आउटलेट चेन थी इनको, द पेट पूजा अच्छा चल रहा था, स्टाफ वाज एक्सट्रीमली हैप्पी सब। फिर ऊपर से नए लोग आए, उन्होंने बोला कि यार एलएस रिटेल होना चाहिए, माइक्रोसॉफ्ट पे जाना है, ये सब। 20 आउटलेट चेंज की, हफ्ते में दे लॉस्ट समवेयर अराउंड 2,500 ऑर्डर्स, और वापस शिफ्ट हो गए पेट पूजा पे, राइट? बिकॉज यार ये सब जो एलएस रिटेल माइक्रोसॉफ्ट बना है ना, उसमें एक ऑर्डर एक्सेप्ट करने के लिए 6 बटन दबाने पड़ते हैं बंदे को, राइट? तो जब 2 बंदे खड़े हैं ऑर्डर देने के लिए और 6 बटन दबाने पड़ते हैं तो ऑर्डर इतने रिजेक्ट हो रहे थे और आउटलेट शट ऑफ हो रही थी, राइट? तो ये सिंपल चीज है जो एक्चुअली जब दिखती है तो बहुत अफेक्ट करता है, और एवरी डे यू डोंट सी दिस हैपन एंड यू डोंट नो ऑनेस्टली, unless you use some kind of software, you don't know कि आउटलेट खुली है कि नहीं जोमेटो, राइट? So simple things like this. Second is the margin, राइट? सो इट कैन एक्चुअली रियली हेल्प यू इंक्रीज मार्जिन बिकॉज आपको पता ही नहीं है यार कि लास्ट कॉस्ट डिश की क्या है। लाइक आई सेड, राइट? पनीर बटर मसाला में 10 इंग्रेडिएंट है, राइट? हर एक का आप लाइव फूड कॉस्ट शीट एक्सेल पे मेंटेन कर सकते हो, वो भी बात सही है, कोई करता है नहीं, कम्बरसम है, राइट, करना। तो आइडियल वर्ल्ड में नहीं, आइडियल वर्ल्ड में यस यू कैन डू व्हाट ऑलमोस्ट ऑल फंक्शंस ऑफ अ पॉज कैन बी डन ऑन एक्सेल, वन करने बैठे, राइट? सो आई एम नॉट सेइंग दिस इज, नो सॉफ्टवेयर इज मैजिक, दे आर ऑल, इसमें कोई एआई एमएल कुछ नहीं है, राइट? ये वर्कफ्लो ऑटोमेशन है, ये ऑलमोस्ट एवरीथिंग दैट वी डू कैन बी डन ऑन एक्सेल, राइट? बट विल बी एक्सट्रीमली कम्बरसम, नो वन डज इट।